أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. Do they not see the birds above them with wings outspread and sometimes folded in? None holds them aloft except the most merciful. Indeed, He is, of all things, seeing. और क्या इन्होंने परिंदों को अपने ऊपर नजर उठाकर नहीं देखा कि वो परों को फैलाए हुए होते हैं और समेट भी लेते हैं? उनको खुदाए रहमान के सिवा कोई थामे हुए नहीं है। यकीनन वो हर चीज की खूब देखभाल करने वाला है।